हाय फ्रेंड्स, तो नवा टंकी जैसा पे नेलदा तो नाइट रे गेले रंग दा और पूरा ले क्लीन करा पूरा वाश होई गना और सफा होई गना। ओके फ्रेंड्स, तो नितो कलरिंग हुआ तो लसना डेट मेना कदा जैसा देखा तो कना थोड़ा तो पे नेलदा नोडे लसना डेंट बना खाल गया तो नोडे ले डेंट ले भरा और पूरा अच्छा तरीके से ले वाश कदा वाश के नितो रंग हुआ। ओके, तो लुक जैसा पे नेल नाइट रे नेल दड़े कना पे अंते नुद गया और गाड़ी को मेना कदा नवा करे और होय नवाटा गाड़ी ले रंग दा। ओके फ्रेंड्स, तो फटाफट नाले पुट्टी ले लगा लगे तो बाइलक्स पुट्टी पे नेल दड़े कना जैसा बाइलक्स पुट्टी कना। ओके, और नवा दो हार्डनर लगा नवा साथे गे तो मिस गेते जेमन एमसील को लगा उनका गेले लगा और रोहड़ गेते अच्छा फिनिशिंग गेते कलर ले मा। ओके, हाय फ्रेंड्स, तो नवा टंकी जैसा पे नेलदा तो नाइट रे गेले रंग दा और पूरा ले क्लीन करा पूरा वाश होई गना और सफा होई गना। ओके फ्रेंड्स, तो नितो कलरिंग हुआ तो लसना डेंट मेना कदा जैसा देखा तो कना थोड़ा तो पे नेलदा नोडे लसना डेंट बना खाल गया तो नोडे ले डेंट ले भरा और पूरा अच्छा तरीके से ले वाश कदा वाश के नितो रंग हुआ। ओके, तो लुक जैसा पे नेल नाइट रे नेल दड़े कना पे अंते नुद गया और गाड़ी को मेना कदा नवा करे और होय नवाटा गाड़ी ले रंग दा। ओके फ्रेंड्स, तो फटाफट नाले पुट्टी ले लगा लगे तो बाइलक्स पुट्टी पे नेल दड़े कना जैसा बाइलक्स पुट्टी कना। ओके, और नवा दो हार्डनर लगा नवा साथे गे तो मिस गेते जेमन एमसील को लगा उनका गेले लगा और रोहड़ गेते अच्छा फिनिशिंग गेते कलर ले मा। ओके, तो फ्रेंड्स रंग पे नेलदा नितो रंग ले घेलाइदा टंकी रे लगा तो रंग जैसा पे नेलदा एकदम हेवी रंग मेना कदा तो इन दो बहुत ज़्यादा खुशी कना रंग नवा कलर आपे पे खुशी कना से बांग तो कमेंट रे जरूर लई तबन पे ओना रंग कना। ओके फ्रेंड्स, तो होयतो कैमरा ते थोड़ा ये पे नेला एकदम जैसा चाइनीज कलर लेका तो ठीक गया ऐसे थोड़ा सा रंग लगेला। ओके फ्रेंड्स, तो गान जैसा पे नेल आलम चिचा तो हंडे Itu doang kan? Iya. Harga Nakahit na. Tara.
Isra. Dah saya cik pasir ni. Berbaduk kali dia. Oh. तो फ्रेंड्स कलर पे नेला तो नितो ऑलरेडी कलर ले कोराव कदा तो डेरे देखा पे नित चिदा से नित नाइट तो नाइट हते ते नोका जनका तो नोदा प्यूटर ग्रे कलर कना ओके तो फिनिशिंग पे नेल दड़ा हेवी नेलक कना तगड़ा वाला। तो फ्रेंड्स वीडियो जुदी पे कुसिदा लाइक तबन पे शेयर तबन पे आज जुदी नोका आपे गाड़ी ना कमी पे लेदा तो वीडियो ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे नो इया नंबर मेना कदा तो उनका पे आपे कांटेक्ट दले आपे और गाड़ी को पे रंग दले जैसा नो टांकी पे मेना तो नो कलर होई केना ओके फ्रेंड्स तो हल्का सा डेंट्स ना बोला ना डेंट्स वाला भरा कदा ए कारण ते जेहेतु नाइट रेला कमी कदा और बहुत ज़्यादा बांग बुजुक कान तेना और मना ताड़ा होड़े ते कमी होई केना ना खातिर और नवा सा दो हल्का रेड गिरे ले एम केदा ए कारण ते नंते तो डिस्कस लसेना उल्टे चेन ले करा करा तो जैसा नवा टंकी लेका नेलक कना ओके फ्रेंड्स तो जैसा तीन बार कना हेवी फिनिशिंग है कना और कलर हो बढ़िया है कना तो लाइक तबन पे और शेयर तबन पे ज़्यादा से ज़्यादा जाते आरो वीडियो आप तबन और को खातिर आप रिक्वेस्ट जे अब संतोष समाज नौका ब्लॉग टेक्निकल वीडियो बाको बना तो खातिर आप वीडियो शेयर करते और जाते नौका वीडियो को नेल दे ओके फ्रेंड्स तो कमेंट करते जरूर लई तबन पे नवा टांकी कलर चिका हुई और फिनिशिंग चिका हुई ओके फ्रेंड्स तो